आज हम दूध और टोस्ट से आइसक्रीम बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम भैंस का दूध लिया है, 1 चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाला, 4 से 5 चम्मच चीनी डाल दी, 2 टोस्ट डाले हैं और चम्मच को लगातार चलाते हुए अच्छे से 4 से 5 मिनट तक इनको पका लिया। पकाने के बाद में ठंडा करके जार में डाल दिया और ढक्कन लगाकर इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया और एक बर्तन में निकाल लिया और पिस्ता कटिंग और केसर के धागों से डेकोरेट कर दिया। ऊपर से फॉइल पेपर से अच्छे से कवर कर दिया। कवर करने के बाद में 6 से 7 घंटे के लिए फ्रीजर में रखा और फ्रीजर से निकाल लिया। अच्छे से सेट हो गई आइसक्रीम और इसको ऊपर से इसको निकाल लेते हैं। तो कांच की कटोरी में आइसक्रीम को अच्छे से निकाल ली। बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम बनी है।